यदि आपके घर में छोटे बच्चे हैं और उन्हें किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है या फिर किसी बच्चे को ट्यूबरक्लोसिस है यानी कि टीबी, या फिर किसी व्यक्ति को, किसी बच्चे को सर्दी जुकाम है, बुखार है, गले में दर्द है, या फिर किसी बच्चे के आंख में, कान में, नाक में, गले में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, तो ऐसी कंडीशन में आप इस सस्पेंशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सस्पेंशन को हम जानते हैं क्लिप रेस्ट सस्पेंशन के नाम से। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि क्लिप रेस्ट सस्पेंशन क्या होगी, इसे किस कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, तो इसके साइड इफेक्ट्स होते हैं, जानेंगे कि कितनी कीमत देकर आप इसे मेडिकल स्टोर से खरीद सकते। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल उनके फर्मा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही दवाओं से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी आप लोगों के लिए तक आते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि क्लेवरेस्ट सस्पेंशन आकर बोले। क्लेवरेस्ट सस्पेंशन एक एंटीबायोटिक दवा होती है जो कि दो दवाओं से होकर बनी हुई है, जिसका इस्तेमाल बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज में किया जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन यानी कि यदि किसी बच्चे के आंख में, कान में, गले में, नाक में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, या फिर किसी बच्चे को निमोनिया है, टाइफाइड है, या फिर किसी व्यक्ति को ट्यूबरक्लोसिस हो गया है, आमतौर टीबी है, तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर क्लेवरेस्ट सस्पेंशन इस्तेमाल करने की सलाह। बात करें इसकी कंपनी की, क्लेवरेस्ट सस्पेंशन को वाट लेवल के द्वारा बनाया गया है। और यदि हम बात करें इसके प्राइस की, तो इसके मार्केट 66 रुपए होती है, जो कि 30 ml के बोतल में आता है। अब आगे की वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं क्लोवरेस्ट सस्पेंशन के कंपोजिशन के बारे में। कंपोजिशन यानी कि क्लोवरेस्ट सस्पेंशन किन दवाओं से मिलकर बनी है, तो क्लोवरेस्ट सस्पेंशन मुख्य रूप से दो दवाओं से मिलकर बनी होती है, जिसमें कि आपको एमोक्सिसिलिन देखने को मिलता है और क्लेवेनमेट एसिड देखने को। यदि हम बात करें कितनी स्ट्रेंथ की तो फिर मात्रा की, तो एमोक्सिसिलिन 200 mg और क्लोरिक एसिड 28 mg क्लेवरेस्ट सस्पेंशन में मिलेंगे। अब आगे की वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं क्लेवरेस्ट सस्पेंशन के साइड इफेक्ट्स के बारे में। तो यदि आप अपने बच्चे को क्लेवरेस्ट सस्पेंशन देते हैं तो उसमें कुछ सामान्य साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि नोटिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, सर में दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, अपच की समस्या देखने को मिल सकती है, मुंह का जो टेस्ट होता है वह चेंज हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज भी देखने को। ये कुछ सामान्य जो कि ये कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स होते हैं जो कि क्लेवरेज सस्पेंशन का इस्तेमाल करने पर देखे जाते हैं। यदि हम बात करें क्लेवरेज सस्पेंशन की डोजेस की, यानी कि इसे किस प्रकार इस्तेमाल किया जाता है, तो यदि आपके बच्चे की उम्र 1 साल या उससे अधिक है तो आप 2-3 ml क्लेवरेज सस्पेंशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि आपके बच्चे की उम्र 3.5 साल और उससे अधिक है तो ऐसी कंडीशन में आप 5-5 ml क्लेवरेज सस्पेंशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि हम बात करें दोस्तों क्लेवरेज सस्पेंशन बता जाती है, तो क्लेवरेज सस्पेंशन एक एंटीबायोटिक दवा होती है जो कि बैक्टीरिया की बनने वाले जो भी प्रोटीन के संश्लेषण को रोककर काम है। अब आगे की वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं क्लेवरेज सस्पेंशन के सब्स्टिट्यूट्स के बारे में। यदि किसी व्यक्ति को अपने आसपास के मेडिकल स्टोर पर क्लेवरेज सस्पेंशन नहीं मिलती है तो वह उसके कुछ विकल्प होते हैं जिनका भी इस्तेमाल कर सकता है, जैसे कि पीएक्सीवी ड्राई सस्पेंशन का इस्तेमाल कर सकते हैं जो हाइड्रोलिमेटर द्वारा बनाई जाती है। पैक्सोक्लेव 200 सस्पेंशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि एपेक्स लेबोरेटरी द्वारा बनाई जाती है। आप लैक्टोक्लेव 200 सस्पेंशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि सचेट फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाई जाए।
मेगा क्लिप सस्पेंशन का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाए जाते हैं। बूस्टिन बीडी सस्पेंशन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि मनीष फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाए। ये कुछ सब्सटीट्यूट्स होते हैं या कुछ विकल्प होते हैं, यदि किसी व्यक्ति को अपने आसपास के मेडिकल स्टोर पर क्लेवराइज सस्पेंशन नहीं मिलती है, तो वह व्यक्ति इन विकल्पों का भी इस्तेमाल कर सकता है। सो आज के इस वीडियो में हमने जाना कि क्लेवराइज सस्पेंशन क्या हो। आज के इस वीडियो में हमने जाना सबसे अच्छी एंटीबायोटिक दवा कौन सी। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल एमके फार्मा को सब्सक्राइब। थैंक यू।